सुबह की ताजी हवा, प्रकृति की खुशबू और एक जज्बा वाइल्ड लाइफ को बचाने का। हर एक कदम के साथ हम एक पैगाम दे रहे हैं, सेव वाइल्ड लाइफ सेव फ्यूचर। पाल के दिल वन विहार नेशनल पार्क में हम सभी आए हैं एक ऐसी रन के लिए जो सिर्फ हेल्थ के लिए ही नहीं, नेचर के लिए भी है। It's not the end, it's just begun. I'm alive when I'm on the run. Run like the wind, faster than fire, fueling the beat, taking me higher. No slowing down, I'm breaking free. The world is spinning, but I'm in the lead. Run like रनिंग खत्म हो गई है पर एक नई शुरुआत हो गई है, एक प्राकृतिक कल की।